झारखंड कोडरमा से। ये कहाँ पड़ता है? झारखंड में। है? झारखंड कोडरमा। क्या समस्या है? समस्या कान में बहुत ज़्यादा आवाज़ है। कानकुज बेस से हैं आप? कानकुज बेस साहू है ना आप? हाँ। जी। और चक्कर बहुत आता है और माथा कम सुनाई देता है। स्प्रेड। हमने लिखा है नाम मुकेश गुप्ता है, पिता का नाम हरीश साहू है, कान में छेद में पर्दा पर असर है, साथ ही पैरों में खिंचाव है और कमर में S1 S2 दरबार कमी नहीं है। कोई आपका वरिष्ठ देवता नाराज है, कोई वरिष्ठ देवता नाराज है जो आपका पितृ और गुरु तुल्य है। समाधान होगा, आशीर्वाद है। स्त्री, हनुमान जी कृपा करेंगे, मनोरथ होगा, आशीर्वाद है। कहां से आए दादा? सुल्तान, माइक से बोलो। सुल्तानपुर। क्या समस्या आपकी? सर हम बता। 20 साल के थे। ये क्या हो गया? ये वेरिकोज वेंस है सर, डॉक्टर के अनुसार वेरिकोज वेंस क्या हो गया ये? वेरिकोज वेंस ये क्या होता है? नस संबंधी बीमारी से। कोई डॉक्टर नर्स है, कोई है जो भाषा समझ रहा हो? नहीं, चलिए कोई बात नहीं, दुनिया समझ रहा है। कौन सी बीमारी बताइए? वेरिकोज वेंस। स्किन पे लिखा है बैरिकॉन्स नामक रोग है। पैर में लाभ होगा, बालक का सुनील की स्त्री पूजा की जॉब होगी और आपके पैर ठीक हो जाएंगे, आशीर्वाद है। स्किन महाराज हम आजीवन पंडोकर सरकार हम दोनों काम चिंता आजीवन आ तो आप पैर चल जाते रहे। हाँ भैया बोलिए, कहां से आए? माइक से बोलिए। मैं गाजियाबाद से आया हूँ। गाजियाबाद से? हाँ जी जी बोलिए। मेरे 3 बच्चे हैं। ज्योति है, पढ़ी लिखी है, पंकज है, पढ़ा लिखा है, दीपक है। तीनों की शादियों में दिक्कत आ रही है और ज्योति जो है डिप्रेशन में। हमने लिखा, सुनिए। हाँ जी। ज्योति, पंकज, दीपक की शादी शुभ होगी, जल्दी मनोकामना पूरी होगी। प्रेत बाधा है, कीलक चक्कर है, घर के संपूर्ण कार्य पूर्ण होंगे और इलेक्ट्रॉनिक माइक के काम में विकास होगा। साथ ही बड़े स्तर पर तरक्की होगी और आपको चरण स्पर्श करने का आशीर्वाद देते हैं। चरण स्पर्श कर सकते हो। और आपकी बाधा इसी क्षण से, तुम्हारी बाधा खत्म। बच्चों को लेकर अगली बार आइए। बेटा कहां से आए? झिंझक कानपुर देहात से। आगे सर क्या आइए? जी सर। कानपुर देहात से, प्रॉपर कानपुर से आए? कानपुर देहात से, झिंझक कानपुर। क्या समस्या लेके आए? एक तो पत्नी की नौकरी की समस्या है। पत्नी का नाम क्या है? निधि गुप्ता। इसके पढ़िए। निधि देवी जी गुप्ता, पत्नी अर्पित गुप्ता, पुत्र श्याम गुप्ता। सरकारी जॉब होगी, इलेक्ट्रॉनिक ना चेंज करें। हाँ, इसमें लिखा है सरकारी जॉब होगी, इलेक्ट्रॉनिक में चेंज होना, काम धाम में उन्नति होगी। अभी इलेक्ट्रॉनिक जो काम कर रहे हैं ये काम छोड़ना मत जब तक कोई सेट ना हो जाए, क्योंकि आपकी जॉब जो काम है ये छोड़ना यानी आपको नुकसान देना है, तो इसको नहीं छोड़ना है। लेकिन पत्नी की जॉब 100% होगी, आशीर्वाद। ठीक है। श्री हनुमान जी पंडों का कृपा करेंगे, आशीर्वाद। कहां से आए? जी हम झिंझक कानपुर देहात से। झिंझक कानपुर से आए। जी। क्या समस्या लेके आए? जी समस्या ये है कि 2 महीने से बेटी की तबीयत खराब थी, तो डॉक्टरों को दिखाया, कुछ नहीं निकला, तो फिर यहाँ पंडोकर धाम भी आए थे। क्या बताया था हमने? आपने बताया था कि सर में दर्द, डॉक्टरों ने बताया खून का संचार कम है और प्रेत बाधा है, ऐसा बताया था? जी। और मैंने पहले अमावस भी करी है, लेकिन मेरी एक चीज़ नहीं गुरुजी समझ में आई। बेटा बोलो बोलो। जी, क्योंकि हम बेटी की तबीयत खराब थी, उसको लेके आए, घर में हादसा हो गया। मेरा 15 साल का बेटा है, उसने फांसी लगा ली थी। इसके देख जी। कब आए थे तुम पंडोकर धाम? जी 2 तारीख को। 2 तारीख को। जी। घटना कब हुई? 17 सितंबर। और यही 17 सितंबर। यही सितंबर। जी। और आए थे तुम 2 सितंबर को पंडोकर जी। धाम। आपने लिखा, छोड़िए। जी। फांसी द्वारा ऊपर वाले कमरे में फांसी लगाई, ब्रह्म बाबा का बंधन, नीच क्रिया हावी हो गई। वह प्रशांत कुमार खुशी के चक्कर में नहीं मरा है, लेकिन लव प्रेम जरूर था।
लेकिन उसके चक्कर में नहीं मरा, बच्चे से बात करना बंद कर दी गई थी, जिस कारण से बच्चा माइंड शून्य हो गया और उसको लगा कि मेरा प्यार लुट गया। ऐसा मन में, समाज में, परिवार में सब लोग कह रहे हैं खुशी के चक्कर में मरे, तो ये सत्य नहीं है। खुशी के चक्कर में तो माइंड शून्य हुआ है, लेकिन प्रेत बाधा से मरा है, उसने लड़की के चक्कर में फांसी नहीं लगाई। जी गुरु जी। साथ ही पुत्री का नाम गौरी है, जी। उर्फ पलक है। समस्या का समाधान, कैरियर बनेगा और आपका बच्चा वापस प्रशांत कुमार जन्म लेगा। आशीर्वाद है। जी गुरु जी। घर में ही आएगा और बच्चे की मृत्यु रविवार को मरा होगा, 17 सितंबर को मरा, 2022 को मरा। जी गुरु जी। जो कि हमने यहां तारीख लिखी है, पीछे देख सकते हैं। जी गुरु जी। बोलिए ना। माता पिता का थोड़ा सा स्वास्थ्य रहता है। माता पिता का नाम क्या है? पिताजी का नाम श्री राजेश कुमार गुप्ता, माता जी का नाम मिथिलेश कुमारी गुप्ता। चलिए। और दूसरा कुछ अपनी व्यक्तिगत इच्छाएं, बोलिए। उसके लिए राजनीतिक और सामाजिक इच्छाएं। ग्रेट। राजनीतिक उन्नति होगी, विधायक एवं नगर पंचायत का योग रहेगा राजेश जी के लिए और भविष्य में आपके लिए भी। पिता राजेश कुमार गुप्ता, पिता स्वर्गीय परशुराम जी गुप्ता जी के को जीवन में सफलता प्राप्त होगी। पंडोकर सरकार के दरबार में दर्शन करें और एक पूजा होगी और भगवत कृपा से कैबिनेट गृह विभाग के अंतर्गत प्रदेश सरकार में स्थान प्राप्त होगा। भविष्य में आशीर्वाद है। हनुमान जी कृपा करेंगे, आशीर्वाद है। अमावस्या करेंगे तो सफलता मिल जाएगी, नहीं करोगे तुम जाओ, तुम्हारा काम जाने। कहां से आए? दिल्ली से। क्या समस्या लेके आए? कारोबार की सर। काय का कारोबार है? प्लास्टिक दाने का और राइडिंग जैकेट का है। प्लास्टिक दाना? हाँ, और राइडिंग जैकेट। अच्छा, पुराने का या नए का? पुराने का है। हम लेकर सुने। कारोबार में उन्नति होगी, तत्काल ही सफलता प्राप्त होगी, तरक्की होगी, पितर दोष खत्म होगा। छत्तरलाल जी इनका स्थान दे दीजिए। इसी क्षण जैसा स्थान बनेगा उसी क्षण से नए परिणाम अनुकूल आने लगेंगे। आशीर्वाद है। ये छत्तरलाल जी कौन है? परदादा भाई से बोले। परदादा जी हमारे। धन्यवाद।